एप्पल कभी भी नहीं चाहेगा कि आपको सैमसंग के इस फोन के बारे में पता चले, क्योंकि ये एप्पल की ग्रोथ के लिए काफी बड़ा खतरा है। पिछले कुछ टाइम से सैमसंग ने एप्पल को काफी ज्यादा इरिटेट करा है, क्योंकि सैमसंग अभी उस लेवल पर पहुंच चुका है जहां से ये एप्पल को इजिली बीट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए सैमसंग ने S23 अल्ट्रा स्मार्टफोन निकाला था, जो कि लोगों ने काफी ज्यादा प्रेज करा था। और इवन तो जो लोग एप्पल के हार्डकोर फैंस थे वो भी सैमसंग पर स्विच हो गए थे, क्योंकि S23 अल्ट्रा कैमरा से लेकर परफॉर्मेंस तक हर चीज में बेस्ट था। लेकिन अभी सैमसंग S24 अल्ट्रा को लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है, और एप्पल नहीं चाहेगा कि जो बात S23 अल्ट्रा के टाइम पे हुई थी वो बात फिर से रिपीट हो, क्योंकि अगर ऐसा होता है देन एप्पल काफी सीरियस प्रॉब्लम में आ जाएगा। ऊपर से